2017 में एक कपल ने एक गाड़ी को डांसिंग कार बना दिया, पर वो गाड़ी की ब्रेक लगाना भूल गए और उनकी गाड़ी सीधा जाकर पानी में गिरी। पर फिर भी वो नहीं रुके, धीरे धीरे गाड़ी में पानी भरने लगा और फिर वो धीरे धीरे तालाब में डूब गए और उनका प्यार अमर हो गया। गुजरात में एक कपल एक होटल में गए और उनके पास प्रोटेक्शन नहीं थी, तो लड़के ने दिमाग लगाया, वो बाथरूम में गया जहाँ एक ग्लू रखी हुई थी जो उसने अपने प्राइवेट एरिया पे डाल दी। पर उसके थोड़ी देर बाद ही उसे भयंकर दर्द होने लगा और उसे हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। पर ग्लू के केमिकल उसके खून में मिक्स हो गए थे, जिससे ऑर्गन फेलियर की वजह से वो ऊपर पहुंच गया। जनवरी 2023 में एक चोर एक रेस्टोरेंट में घुसा। उसने सबको अपना कीमती सामान बाहर निकालने को कहा, पर जैसे ही वो बाहर जाने लगा एक आदमी उठा और चोर में 9 गोलियां मारी। जब उस आदमी ने चोर से बंदूक छीनी तो पता चला कि वो नकली बंदूक लेकर आया था। लाइका नाम की ये कुतिया दुनिया की सबसे पहली अर्थ के ऑर्बिट पे चक्कर लगाने वाली जानवर थी। पर जब वो अपना चौथा चक्कर काट रही थी, उसके शिप के अंदर गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ गई।